भाई तुम यकीन नहीं करोगे कि अपने वीडियो में वायरल साउंड इफेक्ट को यूज करके तुम अपनी वीडियो को वायरल कर सकते हो। और जहाँ तक मैं जानता हूँ कि आपको वायरल साउंड इफेक्ट नहीं मिल पाता, क्योंकि इसको फाइंड करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है। सो डोंट वरी, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आपको वायरल साउंड इफेक्ट इजीली मिल जाएगा, वो भी कैटेगरी वाइज। लेकिन उससे पहले ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो सिंपली आपको इस सीक्रेट वेबसाइट पर आ जाना है और यहाँ से आप कैटेगरी पे क्लिक करके साउंड इफेक्ट्स को इजीली फाइंड कर सकते हो। इस वेबसाइट का नाम जानने के लिए एक बार पिन कमेंट चेक करो।